बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, रहमान हेल्थ टिप की जानिब से आप तमाम नाज़रीन और व्यूवर्स को खुश आमदीद। आज हम आपकी खिदमत में खांसी के लिए घरेलू मुफीद टोटके लेकर हाजिर हुए हैं। घरेलू टोटके। मौसम की तब्दीली की वजह से अक्सर लोगों को खांसी की शिकायत हो जाती है, जिसकी वजह से सीने और गले में दर्द होता है। हम आपके लिए इंतहाई आसान और घरेलू अशिया से तैयार करदा टोटका लाए हैं, जिसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह आपको आराम आ जाएगा। अज्जा: सेब 1 अदद, अंजीर 15 दाने, शहद 250 ग्राम, पानी 1 लीटर। तरकीब: एक पैन में पानी डालकर सेब, अंजीर और शहद डालकर 10 मिनट तक उबालकर ठंडा करके छान लें। आपके पास घर का बना हुआ सिरप तैयार है। खांसी की वजह से आपके गले की नसें सख्त हो जाती हैं। इससे सिरप से आपके गले की नसें अदूद नरम हो जाते हैं। दिन में 4 मरतबा 1 गिलास गर्म पानी में 2 खाने के चम्मच सिरप डालकर पी लें, इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को विजिट करें, सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें।